Hello everyone, welcome to my channel. Today we will be studying goodwill, its nature and valuation. So let us understand first what goodwill is. Goodwill क्या है? Goodwill is the value of the reputation of a firm which enables it to earn higher profits in comparison to the normal profits by other firms in the same trade. तो गुडविल क्या है? गुडविल एक रेपुटेशन है किसी फर्म का, किसी बिजनेस का, जो उस बिजनेस को दूसरों के मुकाबले ज़्यादा प्रॉफिट कमाने का जरिया बनता है। दूसरे बिजनेसमैन या दूसरा फर्म जो है वो नॉर्मल प्रॉफिट्स कमा रहे हैं या जो भी प्रॉफिट कमा रहे हैं, हम उस प्रॉफिट से ज़्यादा प्रॉफिट कमा रहे हैं। तो किसी काबिलियत के दम पर ही हम वो ज़्यादा प्रॉफिट कमा रहे हैं। तो जिस खूबियों के कारण वो बिज़नेस दूसरे बिज़नेस की तुलना में ज़्यादा प्रॉफिट कमा रहा है, उसी काबिलियत या उसी फैक्टर को गुडविल कह रहे हैं। जैसे कि गुडविल का दूसरा डेफिनेशन से भी हम थोड़ा सा हेल्प ले सकते हैं। गुडविल इज द बेनिफिट एंड एडवांटेज ऑफ गुड नेम, रेपुटेशन एंड कनेक्शंस ऑफ अ बिजनेस। तो बिजनेस का ग्रो करना या दूसरों से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना उस बिजनेस के अच्छे नाम पर डिपेंड करता है, उसके रेपुटेशन पर डिपेंड करता है, जो हमने पास्ट में, जो फर्म ने पास्ट में सर्विसेज सोसाइटी को दिया है उसके ऊपर, जिसके कारण उनका अच्छा नाम है, और उस बिजनेस का जो सोशल कनेक्शन है लोगों के साथ, उसके कारण भी उस बिजनेस को ज़्यादा कस्टमर्स मिलते हैं और प्रॉफिट उनका बढ़ जाता है। और अगर हम समझें तो इट इज़ द अट्रैक्टिव फोर्स विच ब्रिंग्स इन कस्टमर्स। वो एक ऐसा फोर्स है जो ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स को हमारे पास लाता है। देखिए, बिजनेस तो बहुत सारे लोग कर रहे हैं, सेम ट्रेड में है, सेम इन्वेस्टमेंट है, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी हो तो भी चलेगा, लेकिन हमारा जो कस्टमर को अट्रैक्ट करने का जो पावर है वही हमारा गुडविल है। और जिसके कारण एक दुकान ज़्यादा चलती है और दूसरी दुकान कम चलती है। एक बिज़नेस में दो लोग हैं, लेकिन एक बिजनेसमैन को ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है इन कंपैरिजन टू अदर बिजनेसमैन। तो वो क्या कारण है जिसके कारण उस व्यक्ति को ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है, उसी को हम गुडविल कहते हैं। इट इज़ वन थिंग which distinguishes an old established business from a new business at its first start। तो मान लीजिए कोई बिजनेस शुरू होता है तो उसका कोई भी गुड नेम नहीं होता, लोग उसको जानते नहीं हैं, लेकिन फिर भी वो बिजनेस चल रहा है, मतलब उसको मिनिमम प्रॉफिट मिल रहा है, या यूँ कह लीजिए कि वो नॉर्मल प्रॉफिट पर, कम से कम प्रॉफिट पर वो बिजनेस सर्वाइव कर रहा है। लेकिन जो दूसरे एस्टैब्लिश्ड बिजनेस हैं वो न्यूली स्टार्टेड बिजनेस से ज़्यादा प्रॉफिट कमा रहे हैं, क्योंकि उनका रेपुटेशन है, गुड नेम है, उनका कनेक्शन है, उनके पास एक अट्रैक्टिव फोर्स है जिसके कारण कस्टमर्स उनके पास जा रहे हैं। तो ये जो न्यूली स्टार्टेड बिजनेस और एस्टैब्लिश्ड बिजनेस में जो फ़र्क है, इसी काबिलियत को हम क्या कहते हैं? गुडविल कहते हैं। नाउ लेट अस सी द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुडविल। फर्स्ट इज दैट इट इज़ एन इंटेंजिबल एसेट। इंटेंजिबल का मतलब है कि एक ऐसा एसेट है जो ना दिखाई देता है और ना हम उसे छू सकते हैं, वो बस महसूस किया जा सकता है। वो एक एसेट इसलिए है क्योंकि उससे हमें फ़ायदा होता है। कोई भी ऐसी चीज़ जो लॉन्ग टर्म है और हमारे को फ़ायदा देती है तो उसे ही हम एसेट कहते हैं। सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक है इनसेपरेबल। उसको, बिजनेस को और उसके गुडविल को अलग अलग नहीं किया जा सकता, वो बिजनेस के साथ ही रहता है। और थर्ड पॉइंट है, उससे हमको हायर प्रॉफिट होती है, वो हमको फ़ायदा पहुंचाता है, उससे हमारे प्रॉफिट्स बढ़ जाते हैं, उससे हमारे कस्टमर्स बढ़ जाते हैं, उससे हमारे एरिया ऑफ बिजनेस बढ़ जाता है। वो एक अट्रैक्टिव फोर्स है। गुडविल एक अट्रैक्टिव फोर्स है जिसके कारण ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ और कस्टमर्स और प्रोजेक्ट्स वगैरह हमें मिलते हैं। और ये जो गुडविल है वो बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, जैसे कि लोकेशन, मतलब कि हमारा बिजनेस प्लेस कहाँ है, बीच, शहर के बीच में है कि शहर के बाहर है, उससे बहुत बहुत फ़र्क पड़ता है। क्योंकि एक क्राउडेड प्लेस में बिजनेस होना मतलब ज़्यादा कस्टमर्स होना, और एक ऐसे प्लेस में जहाँ लोगों का आना जाना कम है, वहाँ पर ग्राहकी भी कम रहेगी, वहाँ कस्टमर्स भी कम आएंगे। उसी तरीके से रेपुटेशन भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है।
कई कई बिजनेस जो हैं वो बहुत रेप्यूटेड होते हैं, उनके नाम से ही लोग, उनके नाम पर लोग विश्वास करते हैं और उनके प्रोडक्ट्स जो है वो हाथों हाथ बिक जाते हैं। बहुत सारे ट्रेडमार्क्स ऐसे हैं जो किसी मैन्युफैक्चरर का एक खास ब्रांड जो है वो बहुत ज़्यादा बिकता है। जैसे कि अगर हम चॉकलेट्स में बात करें तो डेयरी मिल्क एक ऐसा ट्रेडमार्क है जिस पर लोग बहुत विश्वास करते हैं, और दूसरे चॉकलेट्स के कंपैरिजन वो डेयरी मिल्क पर ही ज़्यादा विश्वास करते हैं। और कई बार पेटेंट्स हैं, पेटेंटेड अगर प्रोडक्ट है तो उसका भी गुडविल अच्छा रहता है। और लास्ट चीज़ गुडविल के बारे में ये है कि वो एक सब्जेक्टिव थिंग है। सब्जेक्टिव थिंग है का मतलब है कि हर बिजनेसमैन का वैल्यूएशन ऑफ गुडविल का तरीका अलग अलग है, और ये हर व्यक्ति अलग अलग तरीके से इसे एक्सप्रेस करता है, हर व्यक्ति अलग अलग तरीके से इसको कैलकुलेट करता है। नाउ लेट अस सी द नीड फॉर गुडविल। व्हाई इज गुडविल नीडेड? व्हाई इज वैल्यूएशन ऑफ गुडविल नीडेड? तो गुडविल का वैल्यूएशन करना तब जरूरी हो जाता है जब फर्म में प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो चेंज हो रहा है या फर्म का इंटरनल कॉन्स्टिट्यूशन चेंज हो रहा है, जिसके कारण प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो पार्टनर्स का बदल रहा है। जैसे कि मान लीजिए पहले 3 पार्टनर थे, उन तीनों का रेशियो 1:1:1 था, लेकिन अब वो 2:3:1 हो गया। तो चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जब भी होता है तब हमको उस बिजनेस का गुडविल कैलकुलेट करना ज़रूरी हो जाता है। सेकेंड है एडमिशन ऑफ अ पार्टनर, थर्ड है रिटायरमेंट ऑफ अ पार्टनर, फोर्थ है डेथ ऑफ अ पार्टनर। इन तीनों कंडीशन में भी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो चेंज होता है, तो उसके कारण भी वैल्यूएशन ऑफ गुडविल जरूरी हो जाता है। फिर कभी मान लीजिए एक बिजनेस को बेच रहे हैं, तो बिजनेस को बेचते समय हम उसके रेपुटेशन को भी कैलकुलेट करेंगे, जो कि गुडविल के नाम से जाना जाता है। फिर नेक्स्ट है एमलगमेशन, जिसमें 2 या 2 से अधिक फर्म्स आपस में मिल करके एक फर्म बना रहे हैं, तो ऐसे में भी उन सारे फर्म्स का गुडविल का कैलकुलेशन ज़रूरी है ताकि वो एमलगमेशन के प्रोसेस में वो काम आ सके। परचेस प्राइस और एमलगमेशन कितने का एसेट लाए, लाइबिलिटी लाए, ये सारी चीज़ों के बारे में सही जानकारी दे सकें। फिर नेक्स्ट है जब कोई फर्म को कन्वर्ट करके हम कंपनी बना रहे हैं, ऐसे समय पर भी गुडविल का कैलकुलेशन करना ज़रूरी है। अब एक बहुत ज़रूरी बात यह है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 26 प्रिस्क्राइब्स दैट गुडविल शुड नॉट बी रिकॉग्नाइज्ड इन द बुक्स ऑफ अकाउंट अनलेस कंसिडरेशन इज पेड फॉर इट। इसका मतलब यह है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 26 हमें यह बताता है कि गुडविल को कभी भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में नहीं दिखाना चाहिए। उसका वैल्यूएशन करना चाहिए, उसका बेनिफिट जो है पार्टनर्स को मिलना चाहिए, लेकिन कभी भी वो एसेट के रूप में बैलेंस शीट में नहीं दिखाना चाहिए। दिखाना तब चाहिए जब वो गुडविल बाहर से खरीदा गया हो। मतलब अगर हमने किसी दूसरे का बिजनेस खरीदा तो साथ में उसका गुडविल भी खरीदा, उसका रेपुटेशन भी खरीदा, तो ऐसे समय पर जब हमने पैसा देकर गुडविल खरीदा है तो वो एसेट के रूप में बैलेंस शीट में दिखाई दे सकता है, लेकिन सेल्फ जनरेटेड गुडविल को कभी भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में हमको गुडविल के रूप में नहीं दिखाना है, परंतु उसका बेनिफिट जो है वो पार्टनर्स को जरूर मिलना चाहिए। Now let us talk about methods of valuation of goodwill for class 12th accountancy. There are 3 methods of its valuation. 3 मेथड हैं। पहला है एवरेज प्रॉफिट मेथड, दूसरा है सुपर प्रॉफिट मेथड और तीसरा है कैपिटलाइजेशन मेथड। ये वैल्यूएशन ऑफ गुडविल जो है वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये एक बड़े क्वेश्चन का एक छोटा हिस्सा बनता है जिसमें कैलकुलेशन ऑफ गुडविल रहता है और साथ में एडमिशन, रिटायरमेंट या डेथ या दूसरे क्वेश्चन भी पूरे सॉल्व करने होते हैं। तो वैल्यूएशन ऑफ गुडविल को जानना ज़रूरी है, क्योंकि वैल्यूएशन ऑफ गुडविल में अगर हम गलती करते हैं तो हमारे सारे कैलकुलेशंस आगे के कैपिटल अकाउंट वगैरह गलत हो जाते हैं। और मेथड जो है, किस मेथड से गुडविल का कैलकुलेशन किया जाना है, वो क्वेश्चन में स्ट्रेट फॉरवर्ड लिखा रहता है। तो मेथड्स ऑफ वैल्यूएशन ऑफ गुडविल हम अगले वीडियो में उसे डिस्कस करेंगे। Thank you for watching. Please like, subscribe and share my video. Thank you so much.